प्रोजेक्टाइल का क्वेश्चन पूछा तूने, मेरा दिल खुश हो गया। प्रोजेक्टाइल के क्वेश्चन में इस बार यही आना चाहिए, लाइटनिंग हो रही हो तो हमें कार के नीचे होना चाहिए, ट्री के नीचे होना चाहिए। क्या बात, क्या बात है यार, कहां से लाते हैं इतना टैलेंट है? बाय बर्थ है या फिर कुछ झटके लगे तेरे को बिजली के तो उसके बाद से ऐसा हुआ? क्या बात है, प्राउड फील नहीं होता कभी कभी अपने आप पे? ऐसे कंधा थपथपाया तूने अपने इसके बाद कि अरे वाह क्या क्वेश्चन पूछ लिया मैंने सर से, मजा आ गया सर, प्रोजेक्टाइल तो क्या जबरदस्त क्वेश्चन पूछा सर, खुश हो जाएंगे देख, है ना? कैसे कर लेते हो ये, कहां से लाते हो? क्या बोलो अब मैं क्या